वेलकम टू आरपीआर एजुकेशन। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे कार्पलक साइट की जो सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट में अभी टाइपिंग टेस्ट हो रही है, तो फिर किस तरह लिया जा रहा है, कितना मिनट का टाइपिंग हो रहा है और कितने वर्ड आपको मिल रहे हैं टाइप करने के लिए, तो फिर कैसे क्या है पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। उससे पहले आप लोग से मैं सॉरी कहना चाहूंगा दोस्तों, क्योंकि वीडियो में बहुत ज्यादा नॉइज आ सकती है, आवाज आ सकती है, तो आप लोग प्लीज मैनेज कर लीजिएगा क्योंकि ये वीडियो बाहर बनाया जा रहा है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। हम लोग का जो कार्पलक साइट की जो अभी एग्जाम हिंदी टाइपिंग की एग्जाम हो रही है सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट में, उसमें दोस्तों आप लोग का 5 मिनट आपको टाइम दिया जा रहा है। उसमें 150 वर्ड आप लोग को टाइप करने हैं हिंदी में। मैं आपको एक बार फिर से दोहरा देता हूँ, 5 मिनट आपको समय दिया जा रहा है, उसमें आपको 150 वर्ड हिंदी के टाइप करना है। और कैसे आपको लोग को दिया जाएगा मैं आप लोग को बता दूं। इसी तरह एक आप लोग को एक सॉफ्टवेयर के माध्यम से वहां लिया जाएगा। मैं यहाँ पे आपको ये MS वर्ड जो है इसके अनुसार आपको मैं दिखा रहा हूँ कि किस टाइप लिया जाएगा। इसी तरह आपका एक सॉफ्टवेयर रहेगा। सॉफ्टवेयर में जो ऊपर लाइन देख रहे हैं, इसमें आपका जो पैसेज दिया रहेगा हिंदी में लिखी हुई रहेगी, कुछ टॉपिक के ऊपर यहाँ पे हिंदी लिखी हुई रहेगी, उसी को आपको नीचे यहाँ पे टाइप करना है। और टाइप जो करना है आपको, ये जो देख रहे हैं आप लोग यहाँ पे होम पे आते हैं, ये जो आप लोग देख रहे हैं ये जो फॉन्ट्स है, यहाँ पे आपको हिंदी फॉन्ट सिलेक्ट किया हुआ रहेगा। यहाँ पे कुर्ती देव का जो आपको एडमिट कार्ड में दिया गया है, ठीक है, वही फॉन्ट सिलेक्ट किया हुआ रहेगा, उसके अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पे टाइपिंग करेंगे, ठीक है। बस इतना ही था वीडियो में, ज्यादा कुछ नहीं था। लास्ट में और एक बार आप लोग को बता दो, 5 मिनट की आपको समय दिया जाएगा, 150 वर्ड आप लोग को टाइप करने हैं हिंदी के। उसके बाद दोस्तों आगे जो भी प्रक्रिया होगी मैं आप लोग को बताते जाऊंगा। वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।